एसएससी ने कर दी एग्ज़ाम की डेट अनाउंस। अब आपके पेपर होंगे मई से। सबसे पहले बात करते हैं एमटीएस का पेपर। तो एमटीएस का पेपर होगा 2 मई से लेकर 19 मई तक, और बाकी जो बचे एग्ज़ाम होंगे वो होंगे 13 जून से लेकर 20 जून तक। बात करते हैं एसआई इन दिल्ली पुलिस, तो उसका टीयर 2 एग्ज़ाम होगा 2 मई को। सीएचएसएल का टीयर 2 की बात करें तो वो होगा 26 जून को। सिलेक्शन पोस्ट 11 जिसको फेज 11 बोलते हैं, जिसका फॉर्म अभी भरा गया था, उनका एग्ज़ाम होगा 27 जून से लेकर 30 जून तक। और रह गई बात आखिरी सीजीएल, उसका पेपर होगा 14 जुलाई से लेकर 27 जुलाई तक। तो वीडियो की इन्फॉर्मेशन अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें।